हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल शिविका माउंटेन्स ब्यूटी। फ्रेंड्स, आज मेरे घर में एक छोटा सा मेहमान आया है। हेलो फ्रेंड्स, तो मानिक बताइए। माय नेम इज मानिक एंड आई रीड इन 4th क्लास। आई एम 9 years old. I read in ओके, तो आपके दादा दादी फैमिली में कितने लोग हैं आप लोग? 10 लोग हैं आप लोग फैमिली में? यस। तो कौन कौन है बताइए? मैं दादी दादू और चाचू चाची और मेरी 3 सिस्टर एंड माय मदर एंड फादर। ओके, तो अभी मानिक 4th क्लास में पढ़ता है। बहुत ही इंटेलिजेंट लड़का है। और मानिक, तो आप बताइए, आपको क्या क्या पसंद है? माय फेवरेट कलर इज ब्लू। कलर? अच्छा, कलर आपको। और आपकी फेवरेट डिश क्या है? माय फेवरेट डिश इज पिज्जा। पिज्जा डिश पिज्जा। तो घर में बनाते हो पिज्जा? नहीं। कौन सा पिज्जा पसंद है आपको? डोमिनोज। ओके, तो आप डेली खाते हो? नहीं। महीने में एक बार खा लेते हो? यस। अच्छा, तो आपके पापा क्या करते हैं? माय फादर इज डॉक्टर एंड माय मदर इज हाउसवाइफ। ओके, आज मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा मुझसे जो मुझे आता है वही। चलो ठीक है। मुझे इतना तो पता है कि जो क्वेश्चन मानिक को आएंगे, अभी 4th क्लास में पढ़ता है, तो वो तो मुझे आएंगे और वो मुझे आने भी चाहिए। अगर मुझे नहीं आए तो मैं बहुत दफा रूंगा। तो चलो ठीक है। वही पूछना तो भी खुद भी आते होंगे, ठीक है? ओके, डिक्शनरी से? हाँ, डिक्शनरी से। चलो ठीक है, सामने दिखाओ ना डिक्शनरी। छोटी सी डिक्शनरी है इसके पास। इसके मम्मी इसको देके गया साथ में कि सारा दिन तुम स्टडी करते रहना। नहीं तो आप लोगों को पता ही है आजकल बच्चे जो लॉकडाउन में ना, बहुत सभी को पता होगा, बोलने की जरूरत नहीं है। लॉकडाउन के चलते बच्चे बहुत ही केयरलेस हो गए हैं, क्योंकि उनका काम आ रहा है, वो ऑनलाइन दे रहे हैं और चल रहा है इनका काम, है ना मानिक? मतलब आपको क्या लगता है कि स्कूल खुलनी चाहिए या फिर ऐसे ठीक है? स्कूल खुलनी चाहिए। क्यों खुलनी चाहिए? स्कूल में तो मार भी पड़ेगी सर से। पर पढ़ेंगे तो ना। अच्छा, आजकल नहीं पढ़ते हो? पढ़ते हैं तो फिर क्यों लगता है तुमको कि स्कूल खुलनी चाहिए? क्योंकि घर में बच्चे बर्बाद हो गए। अच्छा, थोड़ा वो लाइंस बोल रहा है जो कि पेरेंट्स आजकल बोल रहे हैं, तो इनको पता नहीं कि वीडियोस बन रही है तो बर्बाद हो रहे हैं। लेकिन वैसे एक्चुअली में सच में बताऊं तो ये बहुत ही इंटेलिजेंट है। हाँ, तो पढ़ाई में बहुत अच्छा है। तो शायद हो सकता है इसका ये अपने ही थॉट हो कि सच में बर्बाद हो रहे हैं, क्योंकि अब बच्चे बोर भी हो रहे हैं। कुछ बच्चे जिनका पढ़ाई में इंटरेस्ट है, वो बच्चे बोर हो रहे हैं घर में और वो चाहते हैं कि जल्दी से स्कूल खुल जाए। तो चलो आप शुरू करते हैं फिर, ठीक है? ठीक है, ठीक है। तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके। और है, गांधी जी का बर्थडे कब आता है? गांधी जी का बर्थडे अभी तो हमने मनाया पिछले 2 अक्टूबर को। ओके, तो फिर सवाल स्वतंत्रता कब मनाया जाता है? स्वतंत्रता दिवस बोलना साथ में। स्वतंत्रता दिवस कब मनाई जाती है? गलत बोल रहे हैं क्या? स्वतंत्रता दिवस, स्वतंत्रता नहीं बोलते, स्वतंत्रता दिवस। स्वतंत्रता दिवस तो फिर दिवस क्या? स्वतंत्रता दिवस गलत बोले। स्वतंत्रता दिवस, स्वतंत्रता दिवस गलत बोले स्वतंत्रता। स्वतंत्रता, हाँ अब बोला। स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है 15 अगस्त को। ओके, तो इस बार रक्षाबंधन कब हुआ? इस बार रक्षाबंधन 2022 यस अगस्त। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। जन्माष्टमी कब मनाई जाती है? जन्माष्टमी हमेशा एक ही डे पे थोड़ी ना आता है। कब मनाई गई थी इस बार जन्माष्टमी का फर्स्ट मेरा होता है नहीं है, तो मेरे को याद नहीं है एक्चुअली। वैसे कि लास्ट मंथ था, इतना मुझे पता है, बट मुझे डेट याद नहीं है। 28 अगस्त 28 को था। हाँ, यस, डेफिनेटली श्योर। श्योर पक्का? देखो कैलेंडर में भी। यस, श्योर। मैंने रक्षाबंधन की बोला 22 बोला ना, रक्षाबंधन अगस्त में बोला ना तुमने। यस, 18 को नहीं थी जन्माष्टमी। पता कब थी? 30 अगस्त को थी। झूठ बोल रहा है वीडियो। 30 अगस्त, हाँ 30 अगस्त को थी। झूठ। और बोल इस तरीके से रहा है जैसे कि सच में ही होगी। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन है मेरा एडमिट। ओ, ये तो बड़ा इजी है। एडमिट मतलब भर्ती करना या फिर रहना, जैसे हॉस्पिटल में एडमिट करते हैं ना, भर्ती करना बोल सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कुछ भी अगर हिंदी की मतलब ऐसे बेस्ट जैसे तुम बेस्ट हो ना, वैसे वो बेस्ट होता है। अच्छा, और ये तो बहुत इजी है, कुछ अपनी क्लास से पूछो ना, जैसे मतलब जैसे तुमको पूछो। ओके, ठीक है। इग्लो तुम गलत पूछ रहे हो, देख लो बैठ से। इग्लो हाँ, ये तो मेरे को आता है। इग्लो होता है जैसे बर्फ के बीच, मतलब जो छोटे-छोटे घर बनते हैं ना, उनको इन घरों को इग्लू बोलते हैं। इग्लू राइट समथिंग राइट। हाँ, ये मेरे को पूरा पता था कि इग्लू बोलते हैं। अगली होता है बुरा, बैड राइट। या राइट, हाँ या राइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। ब्लास्ट ब्लास्ट स्पेलिंग ब्लास्ट या ब्लास्ट? ब्लास्ट बोलो स्पेलिंग। ब्लास्ट डबल एस है। ब्लास्ट तो यहाँ पे ढंग से बोले, ठीक है? ढंग से बोलो आप। ओके, तो ठीक है। ब्लास्ट पहले बोला ब्लास्ट, फिर बोला कुछ और, अब बोला कुछ और। मैं किसका बताऊं? अरे ब्लर स्पेलिंग ब्लर, धुंधला गलत। तो पढ़ी ढंग से, मेरा दिखाओ जरा कौन सा है? ब्लर होता है
हाँ ये भी होता होगा क्योंकि इंग्लिश के एक वर्ड के बहुत सारे मीनिंग होते हैं। ठीक है, ब्लेस्ड तो आशीर्वाद होता है। ब्लेस आंधी, ब्लास्ट ही ना यार, ब्लास्ट बोल, ब्लास्ट फिर ब्लास्ट है ये आंधी, भूकंप, वो तो ब्लास्ट होता है ना। मत देखो, तुम्हें देखना पड़ रहा है ना क्योंकि तुम मेरे से पूछ रहे हो उसके जो वो जैसे होता है ना, ये फोर्थ क्लास में पढ़ता है तो इसको वो भी थोड़ा वो नहीं है, तो मैं थोड़ा आइडिया लगा के देखा। ब्रेव होता है हिम्मत, हिम्मत वाला, ब्रेव बॉय जैसे तुम हो। सही राइट या नेक्स्ट क्वेश्चन कैंप। कैंप को हिंदी में कैंप ही बोलते होंगे शायद। रुक एक मिनट, मेरे को पता है पर कैंप को वैसे कैंप लगते हैं जैसे हॉस्पिटल में भी कैंप लगते हैं राइट, जैसे सर्जरी के कैंप लगते हैं। यस राइट, क्या बोलते हैं हिंदी में, क्या बोलते हैं कैंप को? कैंप ही बोलते हैं। दिखाओ भाई, ये देखिए सी कैंप, हाँ सही है, कैंप शिविर होते हैं। मैं भूल गई थी, शिविर होते हैं। हाँ हिंदी में बोलते हैं ना शिविर, इंग्लिश में बोलते हैं कैंप। जैसे जब योगा के शिविर लगते हैं और सर्जरी के शिविर लगते हैं, जब ऑपरेशन